أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. ترجمہ. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سوال کیا ایک سوال کرنے والے نے ایک ایسے عذاب کے بارے میں جو واقع ہونے والا ہے, اور یہ عذاب نافرمانوں پر واقع ہوگا جس کو وہ روک نہیں پائیں گے, اور یہ اللہ اس اللہ کے طرف سے عذاب ہوگا جو اللہ بلندیوں کا مالک ہے. اس بلندی کے طرف فرشتے اور جبریل علیہ السلام چڑھتے رہتے ہیں یا چڑھیں گے ایسے دن میں جس کی مقدار 50,000 سال کی ہوگی. بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بہترین صبر کرتے رہیے. اگر ان پر عذاب نہیں آ رہا ہے تو یہ لوگ اس عذاب کو بہت دور سمجھ رہے ہیں, اور ہم تو ان کے عذاب کو بہت قریب سمجھ رہے ہیں. جس دن کے آسمان پگھلے ہوئے تانبے کے مانند ہو جائے گا, اور دیکھو گے کہ پہاڑ دھنی ہوئی روئی کے مانند ہو جائے گا, اس دن کوئی گہرا دوست کسی دوست کو نہ پوچھے گا. سورۃ المعارج, اس سورۃ کا نام ہے سورۃ المعارج. معارج اس سورۃ کے نام رکھنے کی وجہ یہ ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے اس سورۃ کی تیسری آیت میں لفظ معارج استعمال کیا. معارج کے کئی ترجمے ہیں. معارج کا ترجمہ ہے بلندی, اونچائی, کبریائی, اور اس کا ترجمہ ہے سیڑھی در سیڑھی چڑھ کر اوپر چلا جانا, وہی معنی ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے اس میں چونکہ اپنے طرف پہنچنے کے لیے سیڑھی کا تذکرہ کیا ہے, اونچائی اور بلندی اور کبریائی کا تذکرہ کیا ہے, اسی طرف اشارہ کر کے پوری سورت کا نام رکھ دیا گیا سورۃ المعارج. مکیہ, یہ سورہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. یہ سورت تلاوت کے اعتبار سے نمبر 70 ہے, یعنی اس سے پہلی والی سورت نمبر 69 تھی, یہ سورہ نمبر 70 ہے. نزول کے اعتبار سے یہ سورت نمبر 79 ہے, یعنی قرآن کی 114 سورتوں میں اس سے پہلے 78 سورتیں نازل ہو چکی تھیں, یہ سورت نمبر 79 پر نازل ہوئی ہے. اس سورت میں آیات کی تعداد 44 ہے, رکوع کی تعداد 2 ہے, الفاظ کی تعداد 234 ہے, اور حروف کی تعداد 929 ہے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سأل سائل, سوال کیا ایک سائل نے, سوال کیا ایک سوال کرنے والے نے, بے عذاب, ایک عذاب کے بارے میں, واقع, جو عذاب واقع ہونے والا ہے, للکافرین لیس لہ دافع, نافرمانوں کے اوپر یہ عذاب واقع ہونے والا ہے, اور جب یہ عذاب واقع ہوئے گا تو اس وقت اس عذاب کو وہ دفع نہیں کر پائیں گے, اس کا دفاع نہیں کر پائیں گے, اور اس کو روک نہیں پائیں گے. یہ سوال کس نے کیا؟ مکہ کا ایک سردار تھا نظر بن حارث, اور ان کے ساتھ میں ابو جہل کا بھی نام آتا ہے. ان دونوں نے سوالات کیے, لیکن روایت میں ایک کا ہی نام آتا ہے, نظر بن حارث. اس نے سوال کیا آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے,
कब सवाल हुआ ये? जब नबी ने उन्हें एक बात समझाई, नबी ने फरमाया कि कुफ्र और शिर्क पर अल्लाह की तरफ से अजाब का इंतजार करो, अगर दुनिया में अजाब नहीं आता तो आखिरत के अजाब का तुम यकीन रखो, अल्लाह सब माफ़ करेगा, शिर्क माफ़ नहीं करेगा, अल्लाह अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, वह अपने साथ शिर्क को बहुत बड़ा जुल्म समझता है। इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है, और अल्लाह को शिर्क इतना नापसंदीदा है कि अल्लाह सारे गुनाहों को माफ़ कर सकता है लेकिन शिर्क की माफ़ी अल्लाह पाक नहीं करेगा। इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, अल्लाह शिर्क की बख्शिश नहीं करेगा, इसके अलावा जो चाहेगा अल्लाह उसे माफ़ कर देगा। जब नबी ने ये बातें उन्हें समझाई तो उसने सवाल कर लिया, साला साइल बेअज़ाबिन वाक़िअ, साइल ने सवाल कर लिया एक ऐसे अज़ाब के बारे में जो वाक़ होने वाला है, तो अल्लाह ने फरमाया लिल काफिरीन, ये अजाब तमाम नाफरमानों पर वाक़ होने वाला है, लैसलहु दाफ़िअ, और जिस दिन अल्लाह के तरफ से ये अजाब आएगा तो उस दिन कोई अल्लाह के इस अजाब को दफा नहीं कर पाएगा, इसको रोक नहीं पाएगा, अल्लाह का अजाब उन पर वाक़ होकर रहेगा। मिनल्लाहि ज़िल मआरिज, ये अजाब उस अल्लाह के तरफ से वाक़ होगा जो मआरिज वाला है, सीढ़ियों वाला है, बुलंदियों वाला है, अजमत व किब्रियाई वाला है, उस अल्लाह के तरफ से ये अजाब वाक़ होने वाला है। मआरिज का असल तर्जमा है सीढ़ी, सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़कर उसके तरफ जाना, तो इसका मतलब क्या है कि सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़कर अल्लाह के तरफ से अल्लाह के तरफ जाना, मतलब यह है कि तअरुजु अल मलाइकत व रूहु इलैहि फी यौमिन काना मिक़दारुहु 50 अल्फ सना, के फरिश्ते और जिब्रील अलैहिस्सलाम सब उस परवरदिगार के तरफ चढ़कर जाते हैं, मतलब यह है कि अल्लाह की बुलंदी इतनी है और अल्लाह इतनी अजमत और किब्रियाई का मालिक है कि सब उसके तरफ जाते हैं, वो अल्लाह किसी के तरफ आता नहीं, और जिसके पास जाया जाए वो बड़ा होता है, वो बड़ा होता है कि उसके पास, तो अल्लाह ने एक अजमत बयान फरमा दी, जिब्रील भी मेरे पास आते हैं और तमाम फरिश्ते भी मेरे पास आते हैं, यह हुआ इसका ज़ाहिरी मतलब। बाद मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन ने इसका एक रूहानी मतलब बयान किया है कि अल्लाह तक पहुंचने के लिए सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ना पड़ेगा, डायरेक्ट नहीं जा सकते। देखिए यहाँ दुआ की बात नहीं चल रही है, अल्लाह को पा लेना, दुआ तो अल्लाह डायरेक्ट सुनता है, अल्लाह तबारक व ताला चूँकि डायरेक्ट देखता है तो डायरेक्ट सुनता है, इन्नहु हुवस समीउल बसीर, वो सुनता भी है और डायरेक्ट देखता भी है कि कौन कहाँ पर क्या कर रहा है। तभी तो अल्लाह ने फरमाया कि ज़मीन पर किसी दरख्त का पत्ता टूटकर गिर जाता है तो मुझे पता चल जाता है। तो बात यहाँ दुआ की नहीं चल रही है, यहाँ बात चल रही है अल्लाह को पा लेना, अल्लाह को हासिल करना, जिसको कहते हैं ये अल्लाह वाला बन गया, या और कहते हैं ये वलीउल्लाह बन गया, जिसको कहते हैं ये बहुत ही मुत्तकी बन गया, अल्लाह तक पहुँचने के लिए सीढ़ी दर सीढ़ी जाना पड़ेगा। कोई आदमी यूँ कहे कि मैंने फजर की नमाज़ पढ़ी और पहुँच गया, मैं मकामे विलायत को पहुँच गया, ऐसा नहीं हो सकता जब तक अपने आप को रियाजत और इबादत के मुजाहदे के ज़रिए से अपने आप को जब तक नहीं थकाएगा, जब तक नहीं लुटाएगा, जब तक नहीं पिटवाएगा, तब तक वह उस विलायत के मकाम तक पहुँच नहीं सकता। दो टाइम की नमाज़ पढ़ के वली बन जाएगा, जब तक उसके अंदर तकवा का कमाल पैदा नहीं होगा तब तक वो वलीउल्लाह नहीं बन सकता। तो अल्लाह फरमाता है मुझ तक आने के लिए तुम्हें काफ़ी सीढ़ी तय करने पड़ेंगे, नमाजों में इखलास होना पड़ेगा, ज़कात में तवज्जो और उसका इखलास खुशू और खुजू होना पड़ेगा, हज में इखलास होना पड़ेगा, और इसी तरह दिगर सर ज़बान में सदाकत होनी पड़ेगी,
जिस्म के अंदर तमाम आज़ा में अख्लाक होने पड़ेंगे, मखलूकात की मोहब्बत तुम्हारे दिल में होनी पड़ेगी, बंदों के हुकूक के अदा करने की सिफत तुम्हारे अंदर होनी चाहिए, वगैरह वगैरह। ये तमाम कमालात जब पैदा होंगे तब जाकर आदमी अल्लाह तक पहुंच जाएगा कि डायरेक्ट सजदे में जाके दुआ इधर कर रहा है और उधर काम बन रहा है। इसको कहते हैं वलीउल्लाह। तो अल्लाह फरमाता है उस अल्लाह के तरफ से अजाब वाक़े होने वाला है जो अल्लाह बड़ी बुलंदी का मालिक है। फरिश्ते और जिब्रील अलैहिस्सलाम उसके तरफ चढ़ते हैं या उसके तरफ चढ़ेंगे। अच्छा, ये अजाब कब वाक़े होने वाला है? फ़ी यौमिन काना मिक़दारुहु 50,000 सना। ये अजाब उस दिन वाक़े होने वाला है जिस दिन की मिकदार 50,000 साल की होगी। उस दिन ये अजाब वाक़े हो जाएगा। दुनिया में अगर अजाब वाक़े हो गया तो ठीक है, नहीं तो आखिरत में अल्लाह की तरफ से ये अजाब उनके ऊपर वाक़े होने वाला है। यहाँ 50,000 साल का तज़किरा है कि एक दिन की मिकदार 50,000 साल के बराबर, 50,000 सनतिन 50,000 साल के बराबर है। क़ुरान करीम में अल्लाह ने एक जगह फरमाया मिकदार हो 50,000 सनतिन मिम्मा तअउदून, आखिरत के एक दिन की मिकदार 1,000 साल है और यहाँ है 50,000 साल। दोनों में फ़र्क क्या है? चुनांचे मुस्नद अहमद की रिवायत है, नबी पाक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं क्या बात करते हो 50,000 साल की और 1,000 साल की, आखिरत का दिन मोमिन के लिए एक फ़र्ज नमाज के बराबर हो। अब फ़र्ज नमाज हमारी कितनी देर में हो जाती है? मिनिमम 10 मिनट में तो हो ही जाती है, किसी किसी दिन 11 मिनट हो जाती है बड़ी सूर्य अगर पढ़े तो, वरना 9-10 मिनट में नमाज हो जाती है। तो आखिरत का दिन मोमिन के लिए 9-10 मिनट का होगा। तो हदीस के हिसाब से आखिरत का एक दिन 10 मिनट का है और कुरान की दो आयतों में, एक आयत में 1,000 साल और एक आयत में 50,000 साल। क्या मतलब है इसका, क्या सही है? तीनों सही है। आखिरत में इंसान के अमल के हिसाब से उसको अपना दिन उतना लंबा लगेगा। मोमिन हशर के मैदान में खड़ा होगा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया लोग हिसाब व किताब में मुब्तला होंगे, ये मुश्क के टीलों पर घूम रहे होंगे। जब जाते हैं गार्डन में घूमने के लिए बच्चों के साथ तो कितना वक्त गुजरा पता चलता है? बच्चे को झूला हिलाना, स्विमिंग में नहाना और उधर चक्कर लगाना और उधर ये देखना और उधर वो देखना, तो 2 घंटे कैसे गुजर गए पता नहीं चला। बोला चलो चलो जल्दी चलो, शाम हो गई, 2 घंटे हो गए मुश्क के टीलों पर घूम रहे होंगे। ये 50,000 साल इनको लगेगा और वो कहेंगे तो अभी तो 10 मिनट ही हुआ पार्क में आए हुए, बराबर फिट हो रही है। मिसाल है, मोमिन के लिए आखिरत का दिन एक फर्ज नमाज के बराबर है और जो जैसे आमाल वाले होंगे उसको उतना ही लंबा लगेगा। जो जितनी ही बड़ा पापी होगा वो उसको अपना दिन उतना ही लंबा लगेगा, यहाँ तक के बाज लोगों को अपना दिन 1,000 साल के बराबर लगेगा और बाज लोगों को अपना वो खड़ा होते हुए अपना दिन 50,000 साल का लगेगा। हम मिसाल देते हैं अपने दरमियान की। मिसाल के तौर पर कुछ लोग किसी कोई मुश्किल घड़ी में फंस गए और उसके इंतज़ार में है, नतीजा आने के इंतज़ार में तो है, इंतज़ार में बेटे कब आएंगे, कितना टाइम हो गया, इंतज़ार करते करते थक गया। और कुछ लोग उसी दिन दूसरे मकाम पर खुशी के माहौल में हो तो उनका टाइम कितना आसानी से और जल्दी गुजर जाता है। दिन एक ही है, इंतज़ार करने वालों के लिए लंबा हो गया और खुशी में वक्त गुजारने वालों के लिए शॉर्ट हो गया। शादी के मौके पर जल्दी जल्दी सब काम करते हैं तो भी टाइम निकल गया और इंतज़ार करना हो किसी का बैठे बैठे तो कहते कितना इंतज़ार करवाया तुमने, अब से बैठे हैं हम। दिन एक ही है, टाइम एक ही है, वक्त एक ही है, ज़माना एक ही है। एक के लिए टाइम बहुत लंबा हो गया और एक के लिए टाइम बहुत शॉर्ट हो गया। क़यामत के दिन भी ऐसे ही होगा, इंसान के आमाल के हिसाब से उसको अपना दिन उतना ही इम्तदाद और लंबा लगेगा। अल्लाह ताला फरमाता है। इसी तरह मुस्लिम शरीफ की एक हदीस है, यह हदीस नाम लेकर नबी ने बयान किया कि जो लोग ज़कात अदा नहीं करते हैं
उनको अपना दिन आखिरत में कितना लंबा लगेगा। नबी पाक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, हत्ता यहकुम अल्लाह बैन इबादिही कान मिक्दारुहु 50 अल्फ सनतिन मिम्मा तउदून। ज़कात न देने वालों को अपना दिन इतना लंबा लगेगा कि गोया अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों के दरमियान फैसला करते हुए 50,000 साल गुजर गए लेकिन अभी तक ज़कात न देने वालों का नंबर आया नहीं। नाम लेकर यह हदीस में जिक्र किया गया। जो लोग ज़कात ही अदा नहीं करते, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तो लोग अदा करते हैं, लेकिन जो लोग टाल मटोल करते हैं या हिसाब करके नहीं निकालते हैं और उसका वो हक जो देना चाहिए था दूसरों को अपने माल में रह जाता है, उनको अपना दिन इतना लंबा लगेगा और अपना नंबर आने के लिए इतना टाइम लगेगा कि अल्लाह बंदों के दरमियान हिसाब में अल्लाह मशगूल रहेगा। वो समझेगा 50,000 साल का ज़माना गुजर गया, मेरा नंबर ही नहीं आया अभी। अल्लाह कान मकदार हो 50,000 मिम्मा तो फसबिर सबरन जमीला। ऐ नबी, जो लोग आप पर सवालात एतराजात कर रहे हैं और अजाब के बारे में सवालात कर रहे हैं, अगर अजाब नहीं आ रहा है तो आप सब्र करते रहें। सब्रन जमीला, जमील का मतलब खूबसूरत। आप अच्छा सब्र करें। अच्छा सब्र और बुरा सब्र में क्या है? एक है मजबूरी का सब्र, मजबूरन मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ तो सब्र तो करना ही पड़ेगा, क्या करूँ। और एक है कि बदला लेने पर कादिर हो फिर भी आदमी सब्र करे। तो नबी जी आप तो बदला लेने पर कादिर है, आपके दोनों हाथ उठे तो ये ज़मीन में धंस जाए। लेकिन नबी सबरन जमीला, आप शफ़क़त वाला सबर करें अगर इनके ऊपर अजाब नहीं आ रहा है। इन्नहुम यरौनहू बईदा, नबी जी ये लोग तो अपने अजाब को बहुत दूर समझ रहे हैं। बईदन का माना दूर, बईदन का माना दूर और करीबन का माना नज़दीक। इन्नहुम यरौनहू बईदा, ये लोग अपने अजाब को बहुत दूर समझ रहे हैं। वह नराहू करीबा, और मैं तो बहुत करीब देख रहा हूँ। अल्लाह फरमाता है ये लोग बहुत दूर समझ रहे हैं और मैं तो बहुत करीब समझ रहा हूँ। अल्लाह फरमाता है हम लोग भी अपने आखिरत को कितना दूर समझते हैं, मतलब मरेंगे तब ना। हालांकि इतना हम कमज़ोर हैं कि हमें खुद पता नहीं कब मर जाएंगे। और जहन और दिमाग में क्या है, मरेंगे तब ना, जितना जी में आए सब कर लो। अल्लाह फरमाता है बंदा मुझे मालूम है तुम मौत से कितना करीब हो, अपने को इतना दूर समझते हो। यौम तकूनु समाउ कल मुहल व तकूनु जिबालु कल इन वला यसअलु हमीमुन हमीमा, जिस दिन के आसमान पिघले हुए तांबे के मानिन हो जाएगा और गिरने लगेगा बहकर। कुरान की दूसरी आयतों में अल्लाह ने फरमाया इज़ समाउ फतरत इज़ समाउ शक्कत, अल्लाह फरमाता आसमान टूट जाएगा, आसमान फूट जाएगा, टुकड़ा टुकड़ा हो जाएगा, रेजा रेजा हो जाएगा, फटना शुरू हो जाएगा। यहाँ अल्लाह फरमाता पिघलना शुरू हो जाएगा। ये क़यामत के दिन का मंजर अल्लाह ने बयान किया। फरिश्ते उस वक़्त किनारों पर आ जाएंगे। वल मलक अला अरजाइहा व यहमिलु अर्श रब्बिका फौकहुम यौमइज़िन समानिया, जब आसमान टूटने लगेगा, फूटने लगेगा, चढ़चढ़ाने लगेगा, रेजा रेजा होने लगेगा, बहकर गिरने लगेगा, तो फरिश्ते फौरन किनारे होने लगेंगे। वल मलक अला अरजाइहा, फरिश्ते किनारे होने लगेंगे। व यहमिलु अर्श रब्बिका फौकहुम यौमइज़िन समानिया, जब आसमान का निज़ाम टूटने लगेगा तो तुम्हारे रब के अर्श को उस दिन आठ फरिश्ते उठाए हुए हो। अल्लाह के फरमाता है वह तकुल जिबालु कल इन, और इतना मजबूत भारी भरकम पहाड़ को देखोगे रुई के गाली की तरह फिजा में उड़ते फिरेंगे। जिस तरह रुई ढूंढते हैं ना कोई रज़ाई लिहाफ बनाने के लिए, जो रुई ढूंढते हैं तो उसके छोटे छोटे टुकड़े कैसे उड़ते फिरते हैं, अल्लाह फरमाता है इतनी आसानी के साथ ये बड़े बड़े पहाड़ उड़ते फिरेंगे। अल्लाह फरमाता है ला यसअलु हमीमुन हमीमा, हमीमुन हमीमा का तर्जमा है गहरा दोस्त, और आसान कहेंगे जिगरी दोस्त। अल्लाह फरमाता है जिगरी दोस्त भी उस दिन कोई किसी को नहीं पूछेगा। अल्लाह फरमाता है युबशरुनहुम, हालांकि एक दूसरे को देखेगा, देखेगा वो भाई इधर से जा रहे हैं लेकिन पूछेगा नहीं क्या हाल है। हालांकि दुनिया में जिगरी दोस्त अगर हो और उससे कुछ इख्तलाफ ना हो तो इतना तो पूछे भाई अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है, भाई खैरियत अच्छा हो, इतना तो पूछेंगे। तो अल्लाह फरमाता है हमीमुन हमीमा, हमीम का असल तर्जमा है बहुत हार्ड गर्म, खोलता हुआ गर्म, तो इसको दोस्त में अल्लाह ने चिस्पा किया, बहुत ही गहरी और जिगरी दोस्त।
दोस्ती। तो अल्लाह फरमाता है उसके बावजूद कोई एक दूसरे को नहीं पूछेगा। अल्लाह फरमाते सिर्फ यही क्यों, यवद्दुल मुजरिमु लव यफ्तदी मिन अज़ाब यौमिज़िन बिबनी, अगर उस दिन आदमी मुजरिम साबित हो गया अल्लाह की अदालत में तो अल्लाह के अजाब से छुटकारा पाने के लिए वो सोचेगा कि मैं आज फिदिया दे दूंगा, फिदिया फिदिया दे दूंगा। इससे ज़्यादा ये रोज़ा नहीं रख पाया तो फिदिया दे दो, रोज़ा नमाज नहीं पढ़ पाया तो फिदिया दे दो। कहते हैं हम अजाब से बचने के लिए फिदिया दे देंगे आज। तो फिदिया में वो क्या पेश करेगा, अल्लाह फरमाता है बी बनी ही अपने बेटे को पेश करेगा। अल्लाह फरमाएगा अल्लाह मेरे बेटे को जन्नत में डाल दे, मुझे छोड़ दे। ये अल्लाह ने कई कई चीज़ें बयान किया बीच में और लास्ट में अल्लाह ने एक ही जवाब दिया कल्ला हरगिज नहीं। तो कहेगा मेरे बेटे को जहन्नम में डाल दे, मुझे छोड़ दे। तो अल्लाह फरमाएगा कल्ला हरगिज ऐसी बात न करो, मुजरिम तुम हो और जेल में बेटे को डालो। मुजरिम बाप है और जेल में बेटा जाएगा, अल्लाह फरमाता है कल्ला ऐसा हरगिज नहीं है। तो वो कहेगा मुजरिम व साहिबती है, अल्लाह ठीक है मेरे बेटे को नहीं डालेंगे तो मेरी बीवी को ही डाल दीजिए, मुझे छोड़ दीजिए, मेरी बीवी को डाल दीजिए, मुझे छोड़ दीजिए। तो अल्लाह फरमाएगा कल्ला हरगिज नहीं, मुजरिम शुआर है और जेल में बीवी जाए। तो कहे आगे और सोचेगा, कोशिश करेगा, कोशिश करता रहेगा मेरे हाल वाखी है। तो कहेगा अल्लाह ठीक है बेटे को भी नहीं डालेंगे और बीवी को भी नहीं तो मेरे भाइयों को डाल दीजिए, मुझे छोड़ दीजिए। ए अल्लाह मेरे भाइयों को डाल दीजिए और मुझे छोड़ दीजिए। अल्लाह फरमाएगा कल्ला हरगिज नहीं, मुजरिम तुम हो और तुम्हारे भाइयों को क्यों डालो जेल में। तो अब आखिर में वो कोशिश करता हुआ समझेगा वो फसीलती हिल्लती, तो अभी अल्लाह दुनिया में मेरे जितने दोस्त अहबाब थे तमाम दोस्त अहबाब को डाल दीजिए, सिर्फ मुझे छोड़ दीजिए। तो अल्लाह फरमाएगा कल्ला हरगिज नहीं, मुजरिम तुम और जेल में तुम्हारे दोस्त। आखिर में लास्ट में एक कोशिश करेगा और बेचैनी और घबराहट के आलम में यूं कहेगा कि वमन फिल अर्दी जमीअन सुम्म युंजी, ए अल्लाह जमीन में जितने रहने वाले इंसान थे सबको तू जहन्नम में डाल दे, सिर्फ मुझे छोड़ दे। अल्लाह सिर्फ मुझे छोड़ दे, सबको हशर में जितने खड़े हैं अल्लाह सबको डाल दे तू जहन्नम में, सिर्फ मुझे छोड़ दे। अल्लाह फरमाया कल्ला हरगिज नहीं, इन्नहा लज़ा तुम्हारे लिए लज़ा फाइनल हो चुका है, यानी जहन्नम का ये तबका तुम्हारे लिए फाइनल हो चुका। अच्छा लज़ा किसको कहते हैं, इन्नहा लज़ा तुम्हारे लिए लज़ा फाइनल हो गया। तो अल्लाह फरमाता है लज़ा क्या है, नज़ातन लिश्शवा, जो तुम्हारे जिस्म के गोश्त को नोच नोच के खाए वो डिपार्टमेंट तुम्हारे लिए फाइनल हो चुका है मेरी अदालत से। तदउ मन अदबरा व तवल्ला, ये आग जहन्नम की वो आग बुलाएगी हर उस शख्स को, बुलाएगी हर उस शख्स को जो दुनिया में अदबरा पीछे भागता था व तवल्ला और रूगर्दानी करता था। मुझे क्या को कोई परवाह नहीं, जा तुम पढ़ लो नमाज, बड़ा नमाजी हो गया। हाँ मुझे बहुत मालूम है, तुमसे ज़्यादा मसले मुझे मालूम है, तुम्हारे फतवे के तुमसे ज़्यादा मुफ्ती बन गए ना, तुमसे ज़्यादा मालूम है। ये अंदाज अल्लाह ने बयान किया, अदबरा व तवल्ला पीछे हटता है, अजान हो रही है और उधर से जा रहा है, अजान हो रही है और खर्राटे ले रहे हैं, इसका तर्जमा अदबरा। और वतवल्ला रूगर्दानी करना, तेरे से ज़्यादा आता है मेरे को, चीज़ को मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं। हम ये सब अल्फाज बोल देते हैं, ये भी तो अल्लाह ही की तरफ से सिखाया हुआ है, कोई माँ बाप का बतलाया बनाया हुआ तो है नहीं, इसके भी तर्जमे हैं अरबी के अंदर जिसको हम लोग बोलने की आदत बना लिए हैं। तो जहन्नम की वो आग बुलाएगी, कैसे बुलाएंगे, ये जन जब अल्लाह की अदालत से फाइनल होगा, ये बचने की तमाम तर कोशिशें करने के बाद जब ये परेशान हो जाएगा, समझेगा क्या मुश्किल है, खैरियत नहीं है, मुश्किल है, अपना केस हल होने वाला है नहीं, अपन जीतने वाले हैं नहीं, तो आखिर में वो जाना नहीं चाहेगा, नहीं मैं नहीं जाता जहन्नम में। जिस तरह किसी को ले जाता है तो नहीं जाना चाहता तो घसीट कर, तो कुरान की वो जो पिछली आयत गुजरी अल्लाह फरमाएगा सुम्मा फी सिलसिलतिन ज़रो खुज़ूहु फ़ग़ल्लू, पकड़ो, खुजू का मना पकड़ो, खुज खुज ये अरबी का लगता है, इसका मना पकड़ो, खुजू फगुल्लू पकड़ो और गले में तोक डाल दो उसका, सुम्म फी सिलसिलतिन ज़रअुहा सबऊन ज़िरअन फसलुको, वो 70 गज लंबी जंजीर पड़ी है ला उठा के बांध कर ले जाओ उसे, से बांध कर ले जाओ तो भी नहीं जाना चाहेगा। हालांकि फरिश्तों के लिए कोई मुश्किल नहीं है, बांध कर ले जाए तो छोटा इंसान,
दो पहलवान पकड़ ले तो ये मजबूत हो जाता है, ये बन जाता है, तो किसको बांध कर ले जाने की क्या बात, फरिश्ते बांध कर ले जाएंगे। लेकिन एक सिस्टम अल्लाह ने बयान किया आखिरत का कैसा होने वाला है कुरान में, तो भी नहीं जाना चाहेगा तो फरिश्ते कहेंगे अल्लाह बांध कर ले जा रहे हैं तो भी नहीं जाना चाह रहा है, तो अल्लाह फरमाएगा छोड़ दो। तब तदउ मन अदबर व तवल्ला, तदउ का मना दावत देना, बुलाना, बुलाना, तदउ ये आप बुलाएगी हर उस शख्स को जो पीछे हटता था दुनिया में और रू गर्दानी करता था, तो ये आग बुला लेगी। किस तरह बुला लेगी, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि फिर उस बंदा को अल्लाह फरमाएगा उस बंदे के ताल्लुक से फरिश्ते छोड़ दो मत ले जाओ, अब वो वहीं पड़ा रहेगा, तो जाहिर सही बात है किधर जाएगा, वो जाएगा किधर, जन्नत में जाने की इजाज़त नहीं, पलट कर दुनिया में आ नहीं सकता और जहन्नम में जाना नहीं चाह रहा है, तो बैठा ही रहेगा, तो ऐसे ही एकदम बैठा रहेगा, एकदम जहन्नम की आग का टुकड़ा निकल कर आएगी। तदु कहते ना ये आग बुलाएगी, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जहन्नम की वो आग निकल कर खुद आएगी और इस तरह अचानक इसे उठाकर लेके चली जाएंगी, नबी फरमाते हैं जिस तरह चिड़िया दाना चुप कर ले जाती है, उठाकर ले जाकर अंदर ले जाकर ये फेंक देंगे। अल्लाह फरमाता है मन तद मन अदबरा व तवल्ला, ये आग उठा कर लेके जाएगी हर शख्स को जो दुनिया में पीछे हटता था रूगर्दानी करता था, वह जमा आ और जमा करता था माल, फ़ आ और फिर उस पर बुखल करता था, तो अल्लाह तबारक व ताला आखिरत में ऐसे नाफरमानों के साथ ऐसा अंजाम उनको दिखाएगा, ऐसा नतीजा वो आखिरत में देखेगा। ये पूरी कहानी क्यों बयान की गई, किस्सा सुनाने के लिए नहीं, अल्लाह फरमाता है बंदा अगर तुम्हारे पास अक्ल है तो तैयारी करो, कहीं ऐसे मुश्किल में जाकर कहीं आखिरत में तुम भी न फंस जाना। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। Yes.